गर्मियों का सीज़न है और आपने ऑब्वियसली अपने घरों के अंदर बर्ड्स, सिटासेंस और पैरट्स वगैरह रखे होंगे। इस दौरान आपने एक दो चीज़ें लाजमी देखते रहना है। आग में से फर्स्ट ऑफ ऑल जो चीज़ है वो ये है कि अगर आपका पेट उड़ना जानता है, अगर वो फ्लाई कर सकता है, अगर उसके फैदर मुकम्मल हैं, तो आपने ये ध्यान रखना है कि वो कहीं पंखे वाले जो कमरा है जिसके अंदर पंखा चलता है वहाँ पे ना जाए। और एसी वाले कमरे के अंदर आप उसको रख सकते हैं, एयर कंडीशन रूम के अंदर आप उसको पंखे वाले कमरे के अंदर नहीं रखेंगे। और दूसरा, बिल्लियों से आपने बचा के रखना है। इस पैरट को अटैक किया बिल्ली ने और इसका जो लेफ़्ट है क्लॉ वो तो काफ़ी ज़्यादा डैमेज है, वहाँ से ब्लीडिंग भी हो रही है। और जो राइट क्लॉ है वो टूट चुका है जिसके अंदर रिस्पॉन्स नहीं आ रहा। उसके लिए हम कंसल्ट करेंगे अपने क्लाइंट्स के साथ कि